कैसे हैं आप लोग? तो आओ यार, अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहा है। खराब शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। टिकटॉक टिकटॉक ऊपर आए इनकी मेहनत है, वो मेहनत तो गधा भी करता है। स्टार बना दे, स्टेज पे नचवा दे, मूवी प्रमोट करवा दे, और फिर वो गधा कहेगा हम कोई सेलिब्रिटी नहीं है, हम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। अब दूसरों से पहले खुद की तो इज्जत करो। कल मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा, 200 में बिक जाएगा। और अगर तुम लोग नए हो तो यार सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ नाच के पागल हो या पागल होके नाचो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।